عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها التقي الجواد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيهاً عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا علي بن محمد أيها الهادي النقي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيهاً عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها الزكي العسكري يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيهاً عند الله اشفع لنا عند الله يا وصي الحسن والخلف الحجة أيها القائم المنتظر المهدي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيهاً عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيهاً عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيهاً عند الله اشفع لنا عند الله حاجات يا سادتي وموالي إني توجهت بكم أئمتي وعدتي ليوم فقري وحاجتي إلى الله وتوسلت بكم إلى الله واستشفعت بكم إلى الله فاشفعوا لي عند الله واستنقذوني من ذنوبي عند الله فإنكم وسيلتي إلى الله وبحبكم وبقربكم أرجو نجاة من الله فكونوا عند الله رجائي يا سادتي يا أولياء الله صلى الله عليهم أجمعين ولعن الله أعداء الله ظالميهم من الأولين والآخرين
آمين رب العالمين اللهم صل على محمد وآل محمد سب مل کر دعائیں ہمیں زمانہ پڑھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وآل محمد بہت سے مومنین جو بیمار ہیں دعا کی گزارش ہے ان کی شفا کے لائے کریمہ قبول کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اما یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء اما یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء اما یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء تمام مومنین سے گزارش ہے کہ جتنا آگے آ کر بیٹھ سکتے آگے آ جائے پر محمد وآل محمد صلوات اللهم صل على محمد لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حمدا لك يا ذا الجود والإحسان والفضل والطول والامتنان وصلاة وسلاما على من لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد لا سيما على الإمام المنتظر والحجة الثاني عشر واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم من الأزل إلى الأبد أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه ومتقن خطابه وقوله الحق وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه
وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حسين مني وأنا من حسين صلوات تمام ہی مومنین اور مومنات کو آج کی اس عظیم اور بابرکت شب کی مبارکباد پیش کرتے ہیں اور خاص طور سے صاحب الامر والعصر والزمان عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف مولا واقع کی خدمت میں آج کی جو مولود ہستی ہیں سرکار سید الشہداء حضرت ابا عبداللہ الحسین علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کی مبارکباد کے لیے سارے مل کر ایک درود بھیجیں محمد و آل محمد پر. آل محمد کے چاہنے اور ماننے والوں کا یہ ترہ امتیاز ہے کہ پروردگار عالم نے ہمیں وہ مکتب عطا فرمایا, پروردگار عالم نے ہمیں ایسے ہادی عطا فرمائے کہ رب ذوالجلال کی رحمتیں ان کے ذریعے سے ہم تک پہنچتی ہیں, ہمارے اعمال ان ہستیوں کے ذریعے سے ہو کر بارگاہ الہی تک پہنچتے ہیں, ہماری حاجات ان ہستیوں سے ہوتی ہوئی بارگاہ الہی کے اندر پہنچ کر مستجاب ہوتی ہیں. اور قرآن کریم کی وہ آیت مودت کے جو ہر فرد بشر کو جھنجھوڑتے ہوئے یہ فرما رہی ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل لا اسألکم علیہ اجرن الا المودت فی القربا, اے حبیب کہہ دیجئے مجھے کار رسالت پر کوئی اجر درکار ہی نہیں ہے, اگر کوئی چاہتا ہے کہ مجھے اس کار رسالت کا اجر دے تو اسے چاہیے کہ میری قربا سے مودت رکھے, میری آل سے مودت رکھے. اب ذرا دیکھ لیجئے کہ ایک طرف ہے سارا کا سارا کار رسالت اور دوسری طرف پلڑے پر بس ایک شے ہے اور اس کا نام ہے مودت قربا, یعنی کہ جتنی بھی نمازیں ہیں وہ سب ہیں پلڑے میں کار رسالت کے اندر, جتنے روزے ہیں وہ سارے کے سارے ہیں کار رسالت کے اندر, جتنے حج ہیں وہ سارے کے سارے ہیں کار رسالت کے اندر, خمس و جہاد و امر و نہی و تولی و تبری جتنے بھی اشیاء ہیں, جتنے قانون شریعت کے قوانین ہیں وہ سارے کے سارے ہیں کار رسالت کے اندر, اور اس کار رسالت کا اجر بن رہا ہے مودت قربا. اب آپ احساس کیجئے گا انسان پروردگار عالم کی بارگاہ میں جب عبادتیں لے کر جائے گا تو پروردگار عجب نہیں ان عبادتوں کو اٹھا کر کبھی یوں کر کے دیکھے گا کبھی یوں کر کے دیکھے گا, عجب نہیں سوال کرنے والا بندہ جب پروردگار سے پوچھے کہ یا رب ذوالجلال میری عبادتوں میں تلاش کیا کر رہا ہے تو آواز قدرت عین ممکن ہے کہ یہ آئے کہ عبادت تو لے آیا ہے مگر ان کی قبولیت کی سند کی مہر لگی ہوئی لایا ہے یا بغیر لایا ہے. تو خدا اپنے بندوں کی عبادتوں میں یہ دیکھتا ہے کہ جو عبادت کرنے والا ہے یہ وہ ہے کہ جس کے دل میں آل محمد کی مودت سجی ہوئی رہتی ہے یا نہیں رہتی ہے, اور ہم جو آ کر فرش جشن آل محمد علیہ السلام پر بیٹھ جاتے ہیں یہی تو فرش عزا کا ہی ماحول ہے, فرش عزا بھی یہیں اور فرش جشن بھی یہیں پر ہے, تو یہ دونوں ہی باتیں وہ ہیں کہ جو مودت قربا کا تقاضا کرتی ہیں. قرآن کریم کیا کہہ رہا ہے کہ مودت فی القربا, اے انسانوں تم سے ہم مودت للقربا نہیں مانگ رہے ہیں مودت فی القربا مانگ رہے ہیں. اس بات پر ذرا غور کیجئے گا, اور عرب معاشرے میں رہنے والے افراد ہیں اگر میں ان سے یہ بات نہ کروں گا تو پھر کہاں پہ یہ بات کی جائے گی, تو ذرا سنیے گا غور سے سنیے گا تاکہ ایک نتیجہ دے کر پھر ہم آج کی مولود ہستی کی طرف متصل ہو جائیں براہ راست. اور کیا کہا, بسم اللہ الرحمن الرحیم قل لا اسألکم علیہ اجرن الا المودتہ للقربا نہیں کہا ہے فی القربا کہا ہے, للقربا قربا کے لیے, فی القربا قربا میں. معنی کیا ہوئے, معنی یہ ہوئے کہ اگر یہ کہا جاتا للقربا تو جواب ہوتا قربا کے لیے, فی القربا کے معنی ہے اب حصر کر دیا ہے, منحصر کر دیا ہے مودت کو قربا میں. اب کائنات میں جتنی ایسی چیزیں ہیں جن سے انسان محبت اور مودت رکھ سکتا ہے کر سکتا ہے ان سے محبت نہیں قربا سے مودت کرنی ہے. اب آپ سوال کریں گے قبلہ بی پریکٹیکل ان دس پریکٹیکل ورلڈ, اس ماڈرن ورلڈ کے اندر جو ہم زندگی گزار رہے ہیں یہاں پر آپ کہیں گے کہ بھائی کسی بھی چیز سے محبت مودت نہیں رکھنی ہے تو اولاد کی مودت کہاں جائے گی, ماں باپ کی مودت کہاں جائے گی, گھر بنگلہ گاڑی
अहलो अयाल इनकी मवद्दत कहाँ जाएगी? इनसे तो हम मवद्दत रखते हैं, इनसे तो मोहब्बत रखते हैं, तो इनकी मवद्दत को भूलकर बस आले मोहम्मद की मवद्दत। तो जवाब है कि अगर आले मोहम्मद की तरफ से कोई बात आई है तो उसका हल भी वहीं से आया है। आप ज़रा ये देखिए कि इंसान अपने जितने भी उमूरे ज़िंदगी हैं, जितनी भी मवद्दत की और मोहब्बत की उसकी चीज़ें हैं कि जो उसके दिल से बहुत करीब हैं, उनके बारे में इंसान आज से ये तय कर ले कि मैं हर शय के अंदर आले मोहम्मद की मोहब्बत को देखूंगा, मोहब्बत उससे करूंगा मगर आले मोहम्मद के रास्ते से करूंगा। मुझे किसी से मोहब्बत नहीं अली के सिवा, मैं हर किसी से मोहब्बत करूं अली के लिए। उस एतबार से अगर देखना है तो यूं देखिए कि मैं अपनी औलाद से मोहब्बत इसलिए नहीं कर रहा हूं कि मेरा गोश्त है, मेरी हड्डियां हैं, मेरा खून है, इसलिए कर रहा हूं कि बोलते हुए जब इसने जबान खोली है तो पहला लफ्ज या अली का निकाला है। मैं इसलिए अपनी माँ से मोहब्बत नहीं कर रहा कि इसका खून मेरी रगों में दौड़ रहा है, बल्कि मैं इससे मोहब्बत इसलिए करता हूँ कि इसने लोरियों में मुझे अली की नाम की लोरियाँ सुनाई हैं। जब जब नाम हुसैन आया है सीने पे हाथ मारने की तरबियत दी है, जब भीख मजलिस में गई है छोड़ा नहीं है, उंगली थाम कर फरशिया जाए सैयद शहदा पर मुझे पहचान पहुँचा दिया है। बाप से मोहब्बत इसलिए है कि जो लुकमा खिलाया है आले मोहम्मद की नाम पर बहाए हुए पसीने के कतरों से मिला हुआ रिस्क के हलाल खिलाया है। लिहाजा इंसान मवद्दत कुर्बा का तकाजा पूरा करता है जब भी जश्न की महफिलों में आकर बैठता है। तो आइए जरा देखिए कि आज की वो हस्ती कि जिसका लकब सैयद शोहदा है, वो कि जो सिप्ते असगर रसूल खुदा है, जो रसूल खुदा का टुकड़ा है, और वो कि जिनके लिए जब इस दुनिया में तशरीफ लेकर आए हैं, सरकार अब अब्दुल्ला अलैहि सलाम की आमद हुई, आपकी विलादत हुई, और विलादत होने के बाद जब नाम गुजारी के लिए सवाल किया है, पूछा है जनाबे मौलाए कायनात अलैहि सलाम ने जनाबे सैयदा सलामुल्लाह अलैह से पूछा कि ए बीबी ये बतलाइए कि आपने बच्चे का कोई नाम रखा है, कोई नाम तजवीज़ फरमाया है? कहा कि या अली, आपके होते हुए मैं बच्चे का नाम रखने में कैसे सबकत कर सकती हूँ? और जैसे ही मौलाए कायनात अलैहिस्सलाम की बात हुई तो मौलाए कायनात अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि रसूल खुदा के होते हुए मैं इस शहजादे का नाम रखने में सबकत कैसे कर सकता हूँ? रसूल खुदा तक जब बात आई है तो रसूल खुदा ने कहा जब फातिमा ने अली पर सबकत न की, अली ने मुझ पर सबकत न की, तो मैं रब्बे जुलजलाल पर कैसे सबकत कर सकता हूँ? रसूल खुदा का ये कहना था कि आसमान से जिब्रील नाम हुसैन लेकर रसूल अकरम के पास वही की सूरत में आए, ये वो घराना है कि जिस घराने के बच्चे के नाम भी बारगाह इलाही से आया करते हैं। और परवरदिगार आलम ने क्या फरमाया, या हबीब खुदा, ए मेरे हबीब, आपको मूसा से और अली को हारून से नस्बत है, इसी नस्बत की वजह से आपके शहजादों के नाम हारून के शहजादों, हारून के बेटों के नामों पर रखे गए हैं, शब्बर और शब्बीर, शब्बर और शुबैर, दोनों तरह से अरबी जबान में मिलता है, शब्बर और शब्बीर, शब्बर और शुबैर। जैसे अली को रसूल से वही नस्बत है जैसे हारून को मूसा से थी, उसी तरह से अली के लाल, अली के बेटों की नस्बत भी हारून के बेटों से शब्बर और शब्बीर से हो रही, और नाम भी उन्हीं के एतबार से रखे जा रहे हैं, बड़े का नाम शब्बर के नाम पर और छोटे का नाम शब्बीर के नाम पर। अरबी जबान में इन दोनों नामों का तर्जुमा किया जाता है तो एक का नाम हसन बनता है, एक का नाम हुसैन बनता है। छोटे हसन को हुसैन कहा जाता है, छोटे हसन को हुसैन कहा जाता है। और ये परवरदिगार आलम की बारगाह से आने वाला नाम भी परवरदिगार आलम की बारगाह से आ रहा है, और ये मौलूद भी बारगाह इलाही से आ रहा है, इसलिए कि बारगाह इलाही से मनसबे इलाही लेकर आ रहा है, मनसबे इमामत लेकर आ रहा है, इमाम बरहक हैं। जनाब सफिया जो कि रसूल गिरामी कदर की फूफी हैं, एक रसूल गिरामी कदर की फूफी जो हैं उनका नाम है आतिका, एक का नाम है सफिया। जनाब सफिया कौन? जनाब हमजा की बहन। एक मरतबा रिसालत माब ने जब खबर पाई अपने शहजादे की विलादत की, दौड़े दौड़े घर आए, और जब आ गए घर और ये नाम गुजारी वाला सिलसिला हो गया तो अब इश्तियाक है रसूल को कि जल्द से जल्द मैं अपने बेटे को अपनी गोद में लूँ, उसके चेहरे की ज्यारत करूँ, उसे खुश होकर देखूँ, उसके साथ खेलूँ। जैसे ही रिसालत माब ने इश्तियाक
का एहसास जिक्र फयान जिक्र किया और बयान फरमाया तो जनाबे सफिया से कहा कि ए सफिया ये बेटा मुझे दीजिए, मेरे हाथ में दीजिए, मेरी गोद में दीजिए। जनाबे सफिया ये कहने लगी कि इन्ना लम नुनज़्ज़िफ़ु, हमने इसे अभी तक साफ नहीं किया है, तंजीफ नहीं की है, इसे गुस्ल विलादत नहीं दिया है, या ये कहा जाए खाकम बदहन, हमने इस बच्चे को अभी तक पाक नहीं किया है जैसे आम मौलूद को किया जाता है। ये सुनना था कि एक मरतबा रिसालत माब गज़ब के आलम में फरमाते हैं अंती तो नज़िफी नहू, क्या तू इस बच्चे को पाक करेगी कि जो बारगाह इलाही से पाक होकर आ रहा है, क्या तू इस बच्चे को पाक करेगी कि जो बारगाह इलाही से पाक करके पाक होकर आ रहा है, और वो कि जिसके लिए आयत तथहीर की सनद आ रही है इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज़्ज़ा अहलल बैत वयुतहिरकुम तथहीरा, जब ये तहारत और पाकिजगी में हम जैसे नहीं हो सकते तो दीगर उमूर में हम जैसे कहां से हो जाएंगे। हम और आप तहारत में पानी के मोहताज हैं, आले मोहम्मद पाक होने में तहारत में तहारत के लिए पानी के मोहताज नहीं है। ये नहीं होगा कि जब तक पानी न मिले तो आले मोहम्मद ताहिर तैयब ना हो, ये बात याद रखिएगा। ये अहकामात हमारे लिए हैं, इसीलिए तो कहा जाता है कि उनके रुतबे सिवा हैं और हमारी क्या मजाल कि उनकी बराबरी करें, चाहे मकाम व मर्तबे में, चाहे रुतबे में, चाहे इल्म में, चाहे मनसब में। अब ज़रा बात जब आगे बढ़ेगी तो अब मिसाल के तौर पर जैसे अब इसके अंदर जो फ़ज़ाइल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम आप सुनते चले जाएंगे तो एक अंदाज़ा करते चले जाइएगा और इस बात को अपने जहन में हाजिर करते जाइएगा और इसका खाका बनाते चले जाइएगा कि देखते जाइएगा जैसे जैसे फ़ज़ाइल आप तक पहुँचेंगे आप इस बात का एहसास करने लगेंगे और महसूस होने लगेगी ये बात कि हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम को समझना इंसानी बशर के इदराक की बात नहीं है, इसलिए कि इंसान की अकल छोटी है, ज़ात हुसैन इब्ने अली औसा है, अकबर है। ठीक, अब ज़रा देखिए कि कहाँ कहाँ तक इख्तियार हुसैन इब्ने अली है, कहाँ कहाँ तक है इख्तियार हुसैन। ज़रा हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को देखिए कि जब नूह अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लेकर जा रहे हैं तबलीग दीन के लिए, तौहीद का पैगाम पहुँचाने के लिए, तो जब जाते हैं और वहाँ पर तौहीद का पैगाम, द वननेस ऑफ अल्लाह, यकता परस्ती का पैगाम देते हैं तो सामने से उनको पत्थर मारे जाते हैं और इतने पत्थर बरसाए जाते हैं कि वो पत्थरों में कंकरों में अट जाते हैं। खुदा फरिश्ते से कहता है जाओ जाकर पत्थरों को हटाओ और ज़ख्मी नूह अलैहिस्सलाम पर अपने परों को फेरो ताकि नूह को शिफा मिल जाए। मलक आता है, पत्थरों को हटाता है, अपने परों को हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ज़ख्मी जिस्म नाज़नी पर मस करता चला जाता है। जहाँ जहाँ से मलक का पर गुज़रता चला जाता है वहाँ से ज़ख्मों का नाम व निशान मिटता चला जाता है। नबी ये खुदा नूह को एक फ़रिश्ते के परों के ज़रिए से शिफा मिलती चली जाती है इज़्ने इलाही से, हुक्म खुदा से। अब आ जाइए बात हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम हैं शिकम माही में रहे, कब तक? अरबईन सबाहन, 40 यौम, 40 रोज़ तक, 40 दिनों तक हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में रहे। और जब 40 दिनों के बाद बाहर में खुदा से बाहर आए हैं और मछली ने उनको उगल दिया है तो आलम यह था हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के जिस्म मुकद्दस का कि सारी की सारी जिल्द उनके जिस्म से उतर चुकी थी। खुदा ताला ने हुक्म दिया फरिश्ते को, ए फरिश्ते ज़मीन पर जा, मेरे बंदे यूनुस के पास पहुंच, अपने परों को उनके जिस्म नाज़नी पे मस कर, और जैसे जैसे फरिश्ते के पर हज़रत यूनुस के बदन पर से होके मस होते हुए चले जाते थे उनकी जिल्द वापस आती चली जाती थी। ये है मकाम नबूवत यूनुस अलैहिस्सलाम के, फरिश्ते के पर शिफा दे रहे हैं नबी यूनुस को। ये है मकाम नबूवत के, फरिश्ते के पर शिफा दे रहे हैं नबी नूह को। और यही फरिश्ते
कभी बीमार तो होते नहीं हैं, इन्हें कोविड होता नहीं है, इन्हें फ्लू होता नहीं है, इन्हें बुखार होता नहीं है, इन्हें कोई और टाइफॉइड वगैरह की बीमारी तो होती नहीं है। अगर होता है कुछ तो ये होता है कि तरके औला की पादाश में और सजा में इनके पर इनसे ले लिए जाते हैं, इनकी परवास की ताकत इनसे छीन ली जाती है। अगर कोई ऐसा फरिश्ता नजर आ जाए कि जिसके पर जा चुके हों, तो ये फरिश्ते तो वो हैं कि जो अपने परों से नबियों को शिफा देते फिरते हैं इज़्ने इलाही से, लेकिन अगर इन्हीं फरिश्तों के पर चले जाएं तो फिर ये पर कहां से मिलेंगे? आना पड़ेगा 3 शाबान, फितरुस की मिसाल नजर आएगी। फितरुस आसमान से जमीन पर आया, रसूल की खिदमत में पहुंचा, या रसूल अल्लाह मेरे पर चले गए। रसूल ने कहा आज मैं तुझे शिफा नहीं दूंगा, मेरा हुसैन आया है, हुसैन भी तुझे शिफा नहीं देगा, इसलिए कि बात कयामत तक जानी है। आज शिफा लेनी है तो हुसैन के गहवारे से मस होना पड़ेगा, जाके हुसैन के झूले से मस होता चला जा और अपने परों की खिदमत में इनकी से पर वापस लेता चला जा। अब जरा देखिए, अगर रिसालत माब ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के वजूद अकदस से, उनके बदन से, उनकी जिल्द से, उनके दस्ते अकदस से अगर मस करवा दिया होता फितरुस को, तो बात यह होती कि जब तक हुसैन इब्ने अली का वजूद है, जब तक वो इंसानों के दरमियान है, तब तक वो शिफा देंगे, और जब पर्दा फरमा जाएंगे, शहादत हो जाएगी, कब्र में आराम फरमाएंगे, तो उसके बाद ये सिलसिला रुक जाएगा। रसूल ने हुसैन इब्ने अली के जिस्म से नहीं, गहवारे से शिफा दिलवाई ताकि कयामत तक के लिए पैगाम रहे, जो जो चीज़ हुसैन से जुड़ती चली जाएगी वो तुम्हारे लिए शरफ का बाइस बनती चली जाएगी। अब तुमने इतना करना है, जो जो हुसैन से जुड़ जाए तुमने उससे जुड़ जाना है। ठीक है, जो जो शय हुसैन से जुड़ जाए तुमने उस शय से जुड़ जाना है। और आज जब इंसान ये सुनता है ये वाकया, तो ये बात जहन में आती है या नहीं आती है कि वो गहवारा कि जिस गहवारे में आए हुए अभी आका हुसैन अलैहिस्सलाम को झूलते हुए चंद लम्हे ही गुजरे थे, तो वो एक मलक को उसके उस फरिश्ते को उसके पर दिला गया, तो फिर वो कब्र, वो जरी, वो ज़मीन का टुकड़ा कि जिस टुकड़े में हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम कई 100 सालों से आराम कर रहे हैं, अगर किसी को जाके वहाँ से औलाद मिल जाए तो ताज्जुब की क्या बात है, अगर किसी को वहाँ से जाकर इल्म मिल जाए तो ताज्जुब की क्या बात है, अगर किसी को वहाँ जाके अपने गुनाहों की माफ़ी मिल जाए तो ताज्जुब की क्या बात है, अगर किसी को वहाँ जाकर परवरदिगार की रज़ाएँ मिल जाए तो ताज्जुब की क्या बात है, कोई ताज्जुब की बात नहीं। बस कमाल इंसानी ये है कि इंसान उस शय से जुड़ता चला जाए कि जो जो शय हुसैन इब्ने अली से जुड़ती चली जाए, इसलिए कि जहाँ जहाँ हुसैन जाएंगे रिजाए इलाही हुसैन इब्ने अली का पीछा करते करते वहाँ चलती चली जाएगी। अब ज़रा ये देखिए, एक और आपकी खिदमत में मिसाल पेश की जाए, क्या हुआ कि आका हुसैन तशरीफ लाए और इस ज़मीन पर जब आका की हयात दुनियावी का बज़ाहिर पहला दिन था, तो किसको? फितरुस को माफ़ी का परवाना दिया। और आपकी हयात तैयबा के आखिरी दिन, बज़ाहिर ज़ाहिर दुनियावी हयात के आखिरी दिन, किसको माफ़ी का परवाना मिला? हुर को। ठीक, आपकी आका हज़रत की इमाम अब अब्दुल्लाह हुसैन इब्ने अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम की हयात, हयात तैयबा के पहले दिन, जाहिरी हयात तैयबा के पहले दिन अर्श का मुजरिम माफ हुआ, हयात तैयबा के आखिरी दिन फर्श का मुजरिम माफ हुआ। अर्श का मुजरिम है फितरुस, फर्श का मुजरिम है हुर। दुनिया का दस्तूर है जिस जुरिसडिक्शन के अंदर जुर्म होता है सजा वहीं सुनाई जाती है, फैसला वहीं सुनाया जाता है, रिपोर्ट वहीं दर्ज कराई जाती है, किसी और जगह नहीं कराई जाती। अगर किसी और हदूद में जाकर आप रिपोर्ट दर्ज करवाना चाहें तो वो आपको मना करेंगे, कहेंगे ये हमारी हद से बाहर की बात है,
ये हमारे हद से बाहर की बात है। सोचो उस हुसैन की हद क्या होगी कि अर्श का मुजरिम भी इसी के दर से माफी पाए, फर्श का मुजरिम भी इसी के दर से माफी पाए। तो मुझे कहने की इजाजत तो दोगे ना, अगर अर्श का मुजरिम भी हुसैन से माफी लेकर जा रहा है, फर्श का मुजरिम भी हुसैन से माफी लेकर जा रहा है, तो अर्श पर भी हुसैन की हुकूमत है और फर्श पर भी हुसैन की हुकूमत। बल्कि जुमला इससे भी आगे है, जहां जहां तक रब्बे जुलजलाल की तौहीद जाएगी, वहां वहां तक हुसैन इब्ने अली की इमामत जाएगी। ठीक है, यही तो है और क्या है। कौन समझेगा भला क्या है रुतबा हुसैन इब्ने अली। हम और आप कासिर हैं भाई, मारिफत आले मोहम्मद में तो जिब्रील जैसा भी कासिर है। मुकस्सिर होने की मुमानियत है ना, इसलिए कि अगर इंसान जानते बूझते भी इनके मकाम व मर्तबे की नफी करे और इनकार करे तो फिर मुसीबत की बात है, फिर गुनाह अजीम की बात है। लेकिन इंसान जितना भी कर ले, जितना भी इनको समझ ले, आखिर में कासिर रहेगा। कासिर के माना क्या है कि मैं समझ कर भी नहीं समझ सकता कि वो हैं क्या, वो हैं कौन, किस मर्तबे के, किस दर्जे के, क्या कुर्बे इलाही, क्या उनका मर्तबा है। लेकिन इंसान की समझदारी इसी में है कि वो समझ ले कि इनको समझना समझ इंसानी से बाहर की बात है। सबसे बड़ी बात यह है, अगर इंसान ये समझ ले कि इनको समझना यानी मा अरफो कुन हकुम वला अबलगो मद हकुम कैफा असिफो सना अकुम व अब लोगो, क्या है ज़ियारत जामिया के जुमले तो ज़रा देखिए आप जाकर, आज जाकर उसका जो आखिरी टुकड़ा है, आखिरी पेज उसका तर्जुमा पढ़िए, जो बिल्कुल उसके फिनिशिंग पैराग्राफ से दो, वो जाकर उसका तर्जुमा पढ़िए। क्या कहा जा रहा है, या मौलाया, ए मेरे मौला, अगर एक इमाम को कह रहे हैं सलाम, और ए मेरे आकाओं, ए मेरे सादात, ए मेरे आइम्मा, अगर तमाम ही आइम्मा अथार अलैहिस्सलाम को सलाम कर रहे हैं ज़ियारत जामिया के अंदर, तो आप ये कहते हैं कि ए आइम्मा अथार अलैहिस्सलाम, मैं आपकी मदा कैसे कर सकता हूँ जबकि मैं आपकी कुन है हकीकत को जानता ही नहीं हूँ। जो कुन है हकीकत तक न पहुँच पाए वो मदा कैसे करेगा। किसी की मदा सराई करने के लिए उसे पहले ठीक से समझना ज़रूरी होता है। मैं इन्हें जान तो सकता हूं मगर इन्हें पहचान नहीं सकता, जैसा कि रिसालत बाप के जमाने की बात है। लिहाजा आप ये देखिए कि इंसान मिसाल के तौर पर कुरान करीम में क्या है। अब आप कहेंगे कि मान नहीं सकता, जान नहीं सकता, ये क्या बात हुई भाई। मारिफत आइमा अथार अलैहिस्सलाम हासिल करने का तो हमें खुद आइमा अथार अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया है ना। अच्छा, बिल आखिर एट द एंड ऑफ द डे जो कंक्लूजन निकलेगा वो कंक्लूजन निकलेगा यही कि मैंने सारी जिंदगी लगा दी इस बात के लिए, कोशिश करते करते, किताबें पढ़ते पढ़ते, सीरत की कराअत करते करते, मुतालिया करते करते, रिवायतें पढ़ते पढ़ते, ये सब कुछ करते, हदीस खानी करते करते सब कुछ किया, तो आखिर में हुआ ये कि मैं समझ नहीं पाया। लेकिन ये भी एक अचीवमेंट है कि इंसान आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम की मारिफत के रास्ते में इस कदर आगे बढ़ जाए कि यहां पहुंच जाए कि इनको मुकम्मल तौर से समझना नामुमकिन है। ये सबसे बड़ी बात है। क्यों? क्योंकि इब्ने अबिल हदीद मोतजली ये कहता है नहजुल बलागा की शरह लिखता हुआ कि मैंने नहजुल बलागा को नहीं मालूम 22 मरतबा, 24 मरतबा, 200 मरतबा पढ़ा, और 200 मरतबा पढ़ने के बाद मैंने अली को समझ लिया। अच्छा, ये जवाब नहीं है, जवाब तो अब आ रहा है। जब पूछा गया कि कैसे समझा, क्या पाया आपने, तो कहने लगे कि मैंने समझ लिया है कि अली इदरा के बशर से बाला बात है। मैंने जान लिया कि जान तो सकते हो मगर पहचान नहीं सकते, जिसके लिए रसूल ने ये कह दिया लव अन्नर रियाजा अकलाम वल बहरा मिदाद वल जिन्न हुसाब वल इंस कुत्ताब लमा हसौ फजा इला अमीरुल मोमिनीन, अगर सारी दुनिया के दरख्त कलम बन जाए, दरिया स्याही बन जाए, फर्श वरक बन जाए, लिखने वाले इंसान बन जाए, शुमार करने वाले जिन्नात बन जाए, तब भी अली जैसे के फजाइल शुमार नहीं कर सकते। तो जिस भाई जिस अली के फजाइल शुमार नहीं कर सकते उसी के बेटे को हुसैन कहते हैं, ये बात याद रखिएगा। और तो और अब ये बात आपकी खिदमत में अर्ज कर दूं एक मिसाल के जरिए से
कि जान इनको पहचानना नामुमकिन भी है, लेकिन इनकी पहचान के लिए कोशिश करना वाजिब भी है। तो ये कैसे होगा? इसकी बहुत सामने की मिसाल है, कुरान तो हम सब पढ़ते हैं ना, हम सभी पढ़ते हैं कुरान करीम। जब कुरान पढ़ते हैं तो क्या पढ़ते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अलिफ लाम मीम, ज़ालिकल किताबु ला रैबा फीह हुदल लिलमुत्तकीन। पढ़ते हैं अलिफ लाम मीम, जरा एक बंदा बशर मुझे अलिफ लाम मीम का तर्जुमा करके बतला दे। अलिफ लाम मीम का तर्जुमा कर सकते हैं? नहीं कर सकते। बड़े बड़े तर्जुमे कुरान करीम के उठा लीजिए आप, जो मारिकतुल आरा उलमाए कराम ने किए हैं तर्जुमे, उनमें जब बात अलिफ लाम की आएगी तो नीचे तर्जुमे में अलिफ लाम मीम ही लिखा हुआ होगा। काफ हा या ऐन साद की बात आएगी, नीचे काफ हा या ऐन साद, हुरूफ मुकत्तात है ना, तो बिल्कुल उसी तरह से जैसे हुरूफ मुकत्तात न समझ आते हैं न इनका इनकार किया जा सकता है, उसी तरह से हुसैन न समझ आएगा न हुसैन का इनकार कर सकते। नारा हैदरी, ठीक है, अल्लाह कौन है हुसैन, कौन बताएगा कि कौन है हुसैन? बस या खुद हुसैन बताएंगे, या हुसैन के नाना बताएंगे, या हुसैन के घर वाले बताएंगे, अहले बैत अथारी अलैहिस्सलाम बताएंगे कि कौन है ये हस्ती, सैयदुश शुहदा हैं। कौन है हुसैन? यमीन ने अर्श पर लिखा है इन्नल हुसैना। क्या है हुसैन? इन्नल हुसैना मिसबाहुल हुदा व सफीनतुन नजात। तुम्हारे लिए जो हुसैन क्या है का जवाब बताया है ना रसूल ने हमारे आपके लिए, वो ये जवाब है इन्नल हुसैना। क्या है हुसैन? बेशक हुसैन हिदायत का चराग है, नजात की कश्ती है। हम आए इस दुनिया में हैं हिदायत लेने के लिए, और जाएंगे जब तो नजात याफ्ता जाना है। भाई हम आए हैं दुनिया में हिदायत लेने के लिए और हिदायत पे बाकी रहने के लिए, हिदायत पे चलने के लिए। भाई जो हमारे इस दुनिया में आने का मकसद क्या है? इताअत इलाही इल्ला लियाबुदून, मा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून। और जब आए हैं इबादत के लिए तो इबादत हिदायत के बगैर कैसे होगी? तो आए हैं हिदायत लेने के लिए और उस पर चलने के लिए, और जाएंगे तो नजात याफ्ता जाना है। तो पूरी इंसान की कामयाब जिंदगी का खुलासा रसूल ने इस एक हदीस में बता दिया कि अगर तुमने ये हदीस अपने पहलू से बांध ली तो याद रखना हिदायत पर भी रहोगे, नजात के साथ भी जाओगे। अगर चाहते हो कि सारी जिंदगी तुम्हारी हिदायत तुम्हारे कदमों से लिपटी रहे और चाहते हो कि जाते जाते नजात याफ्ता जाओ, तो एक फर्द है हुसैन इब्न अली, उसे थाम लो। इसलिए कि ये हुसैन ही तो वो है कि जो हिदायत का चराग है, नजात की कश्ती है। हुसैन इब्न अली के बगैर हिदायत मिलेगी नहीं, हुसैन के बगैर नजात पाओगे नहीं। या अली अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मदिन वाले। यही दुनिया का एक दस्तूर है। आप देखते हैं इल्म हासिल करने वाले को तालिब इल्म कहा जाता है। तालिब इल्म जिसका एहतराम करता है उसे उस्ताद कहते हैं, उस्ताद जिससे सीखता है उसे आलिम कहते हैं, और आलिम जिससे कस्बे फैज करता है उसको फकीह कहते हैं, फकीह जिससे सीख सीख कर फकीह बनता है उसे मुहद्दिस कहते हैं, और जो मुहद्दिस जिससे सीखता है उसे तबे ताबई कहते हैं, तबे ताबई जिससे हदीसों का जखीरा लेता है उसको ताबई कहते हैं, ताबई जिसको जिसको देखकर देखकर ताबई बनता है उसको सहाबी कहते हैं, सहाबी ने जिसकी जियारत कर रखी हो उसको नबी कहते हैं, जो नबी से अफजल हो उसे रसूल कहते हैं, जो रसूलों में सबसे बुलंद हो उसे उलुल अजम नबी कहते हैं, जो उलुल अजम नबी का भी सरदार हो उसे मुस्तफा कहते हैं, और मुस्तफा का सर सजदे से जिसके लिए न उठे उसको हुसैन इब्न अली कहते हैं। सारे मिलकर यही है ना कि वो कि जिस नबी के एहतराम में एक कम 1,24,000 अंबिया खड़े हो जाएं, वो नबी मदीने की गलियों में जिसको अपने शानों पर उठाकर फिरता रहे उसे हुसैन इब्ने अली कहते हैं, अपनी जुल्फों से खिलाता रहे उसे हुसैन इब्ने अली कहते हैं, अपनी जुबान जिसे चुसाता रहे उसे हुसैन इब्ने अली कहते हैं।
कुर्ब देखिए कुर्ब, और उसके बाद इस बात को समझिए कि रसूल अपना खुतबा देते हुए हुसैन को आता हुआ देखकर एक मर्तबा जब देख लेते हैं कि मेरा हुसैन चलता चलता गिर गया है, तो फिर उसके बाद रिसालत माब अपनी जगह पर बैठे नहीं रहते। लिहाजा क्या हुआ, फितरुस आया, और आने के बाद फितरुस ने कहा जनाबे जिब्रील से कि ए जिब्रील मुझे कैसे नीचे लेकर जाया जाएगा, मेरे तो पर जा चुके हैं, लिहाजा अब मुझे में परवाज़ की ताकत तो नहीं है, मुझे मालूम है कि मेरी मुश्किलात का हल रिसालत माब के पास है, और आज कि जब रिसालत माब के घर खुशी का आलम है तो खुदा ने यह हुक्म दिया था जहन्नम को कि आज अख्मदिन नीराना आतश जहन्नम को बुझा दिया जाए, आतश जहन्नम को बुझा दिया जाए कि मेरा हुसैन आ गया है, जन्नत को सजाया जाए कि मेरा हुसैन आ गया है, हुराने जन्नत को जीनत का हुक्म दिया गया कि हुसैन आ गए। मैं हाथ जोड़कर कहूंगा परवरदिगार आतश जहन्नम को बुझा दिया जाए कि हुसैन आ गए, ठीक है, जो सजी हुई जन्नत है उसको और सजाया जाए, और जो मुजयन हो चुकी हुई हुराने जन्नत हैं उनको और ज्यादा सवारने की बात कर रहे हो। अजब नहीं कि जवाब आए मेरा हुसैन आ रहा है, तो चूंकि दिन खास है लिहाजा एहतमाम और इंतजाम भी खास ही होगा, और हजार मलाइका के कबीले, मलाइका के हजार कबीले, ऐसे हजार कबीले कि जिस हर कबीले के अंदर हजार हजार मलक मौजूद थे, कम लोग नहीं आए रसूल को मुबारकबाद देने के लिए। जी रसूल के यहां पर फरिश्तों का तांता बंधा रहा, काफी देर तक रसूल को मुबारकबाद देने के लिए फरिश्ते आसमान से जमीन पर आते रहे, मुबारकबाद दे देकर जाते रहे जाते रहे। और जब जिब्रील से फुतरुस ने यह कहा था तो देखा कैसे, फुतरुस को पता कैसे चला कि अब मेरी जो नजात का वक्त है वो आ गया है। ऐसे पता चला कि जब आसमानों पे अर्श की बुलंदियों पे ये जो हैवी ट्रैफिक सिस्टम शुरू हो गया वो देखकर एक मर्तबा फुतरुस अलर्ट हुआ कि अब ये अचानक हुआ क्या है, इतना आसमान के ऊपर ट्रैफिक क्यों है, इतनी हलचल क्यों मची हुई है। जवाब मिला रसूल के यहाँ बेटे की आमद हो गई है। भाई जो मिसदाके कौसर था वो रसूल की गोद में आ गया है, मिसदाके कौसर रसूल की गोद में आ गया है, रसूल खुश हैं। तो रसूल खुश हैं तो परवरदिगार आलम ने ये हुक्म दिया है कि जाओ इतने सारे बड़ी तादाद के अंदर मलाइका को लेकर जाओ, और क्या कहा, आसमान पर सवारियां जो आसमानी सवारियां हैं उनको भी अपने साथ लेकर जाओ, और देखो ऐसे ही ना लेकर जाना, पहले उन्हें सजाना, पहले उन्हें सजाना फिर अपने साथ लेकर जाना। मैं हाथों को जोड़कर कहूंगा परवरदिगार हमें तो सनद मिल गई, जो हम जुलूस निकालते हैं उसमें इंसानों की तादाद कम नहीं ज्यादा होती है, जो हम जुलजना बरामद करते हैं ऐसे ही सादा नहीं लेकर आते, सजाते हैं फिर लेकर आते हैं। तो ये जो रसूल के पास आने वाले अफराद हैं उनका भी आलम इसी तरह का है कि आ रहे हैं रसूल को मुबारकबाद दे रहे हैं, और रसूल खुश हो होकर इन सारे के सारे लोगों की मुबारकबाद को कबूल फरमा रहे हैं और वसूल फरमा रहे हैं। अब ये सारा का सारा जितना भी रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में खुशी का आलम, हुरूफ मुकत्तआत की बात हमने आपकी खिदमत में की, तो एक बात और सुन लीजिए इसी के एतबार से कि एक किताब है एक आलिम दीन ने लिखी, जब ये है ना कि जिस तरह से हुरूफ मुकाताआत हैं कि जो ना समझ में आ सकते हैं और ना जिनका इनकार किया जा सकता है, तो उसी तरह से किताब लिखने वाले आलिम दीन ने किताब का उनवान ये दिया अलिफ लाम मीम ज़ालिकल हुसैन ला रे बफी, ज़ालिकल हुसैन ला रे बफी। ऐसे किसी ने यूं लिखा हा सीन या नून तिलका आयातुल जुनून। अब अब्दुल्लाह हुसैन जितने उलमाए कराम हैं आप उनकी सीरत में जाकर देखिए, बगैर तवस्सुल के उन्हें बुलंद मकामात मिलते ही नहीं हैं कि जब तक वो हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम से जुड़ ना जाएं।
और अगर चाहते हैं कि इस बात का अंदाजा लगा लें, देख लें, थोड़ा बहुत समझ लें, पहुंचने की कोशिश करें कि जाते वाला सिफात आका हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम है क्या, तो आइए और आकर उन ज्यारतों की तिलावत कीजिए, उनकी कराअत कीजिए कि जो आइम्मा अथार अलैहिस्सलाम की जानिब से हमें तालीम की गई हैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज्यारत की तिलावत के लिए। ज्यारत वारिसा की तिलावत कीजिए, ज्यारत अरबईन की तिलावत कीजिए, ज्यारत अमीनुल्लाह की तिलावत कीजिए, ज्यारत जामिया कबीरा, ज्यारत जामिया सगीरा की तिलावत कीजिए, हत्ता ज्यारत अरबईनिया की भी अगर तिलावत करेंगे तो उसमें आपको कुछ ऐसे जुमले मिल जाएंगे, हत्ता यन किजा इबादका मिनल जिहाला व हैरत जलाला, कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम आपके दर पे आने वाला जो आपके दर पर आ जाता है तो उसको क्या मिलता है, उसके साथ हो क्या जाता है, वो जलालत से बाहर आ जाता है, गुमराही से बाहर आ जाता है। जो आपकी बारगाह में आ गया, जिसने अपना सर अपनी जबीन इश्क आपकी डेवड़ी पर आपकी चौखट पर झुका दी, यस्तन किजा इबादा का बिनल जिहाला, वो जिहालत की नींद से बेदार हो जाएगा। क्या मिसाल है, किन जुमलों का, किन किस जुमला बंदी का, किस कॉम्पोजिशन का इस्तेमाल किया गया है, ले यस्तन किजा इबादा का मिनल जिहाला। इंसान जिहालत की नींद सो रहा होता है, उसे पता ही नहीं होता और उसे कोई फिक्र भी नहीं होती, कोई फिक्र नहीं होती उसे। खुद आका अब अब्दुल्लाहिल हुसैन अलैहिस्सलाम मौला फरमाते हैं कि इन्ना नासा अबीदु दुनिया, ये बात याद रखना, इंसान जो है ना वो दुनिया का गुलाम है। इन्ना नासा अबीदु दुनिया, ये मौला हुसैन अलैहिस्सलाम ने किससे कहा था, उस शख्स से कहा था कि जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को मक्का से कूच करते हुए देखकर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को मशवरा दे रहा है कि आपको मक्का छोड़कर नहीं जाना चाहिए, और ये कह रहा है कि आप यहीं रह जाएं, आप क्यों जा रहे हैं मक्का छोड़कर, आप रुके, कमाल है, इतना बड़ा आदमी है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को मशवरा दे रहा है। लेकिन खैर, नहीं जानता कोई, तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम भी जानते हैं कि ये नहीं जानता, इसलिए मुझसे कह रहा है। तो आका हुसैन अलैहिस्सलाम ने उसकी रहनुमाई फरमाई, उसको गाइड करने की कोशिश की, और क्या फरमाया कि इन्ना नास अबीदु दुनिया व दीनो लाइकुन अला अलसिनतहिम, और ये बात याद रखना कि इन्ना नास, नास जो है ना इंसान, वो दुनिया के गुलाम है, सरकार वो दुनिया के गुलाम है, उनके किसी भी चीज को जांचने का क्राइटेरिया और पैरामीटर और स्केल जो है ना वो दुनिया है। वो किसी को इज्जत भी देंगे तो दुनियावी वजह से देंगे। भाई आप देख लीजिए लोगों की इज्जत देने का अंदाज, कोई अल्लाह का वली आएगा तो वो सोचेंगे भाई इनको सलाम करें नहीं करें, कोई फायदा मिलेगा सलाम करने का नहीं मिलेगा। जैसे कोई, माजरत के साथ ये अल्फाज अब चूके बहुत आम अल्फाज हो चुके हैं, तो इसलिए मैं कह रहा हूँ, कोई बड़ी पार्टी आएगी तो फौरन खड़ा हो जाएगा, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप, खैरियत से हैं, अरे आजकल आप नजर नहीं आ रहे। तो ये क्राइटेरिया क्या हुआ, दुनिया क्राइटेरिया हुआ, पैसा क्राइटेरिया हुआ, जाहो हशम क्राइटेरिया हुआ, डेजिग्नेशन और मनसब क्राइटेरिया हुआ, कि जैसे वो नजर आया फौरन लपक कर उसे सलाम करने चले गए, इज्जत देने चले गए। शरीयत ने तो सबको इज्जत देने का कहा था, लेकिन इन नासा अभी तो दुनिया, क्या करें, इंसान जो है ना, इंसान दुनिया का गुलाम है, जिसके पास दुनिया देखेगा उसकी इज्जत करेगा। तो दीन के बारे में क्या इमाम हुसैन ने फरमाया, दीन तो उनके जुबान का चटखारा है, जब जरा सी सीजनिंग करनी होती है तो दीन की सीजनिंग करते हैं सैलेड के ऊपर नाउज़ु बिल्ला, और जब जरूरत पूरी हो जाती है तो एक तरफ रख देते हैं वो डिब्बा, जब उनको काम पड़ता है तो उसका उठाते हैं इस्तेमाल करते हैं, उसके बाद साइड पर रख देते हैं। जब तक उनके दुनियावी माश का दीन से ताल्लुक रहता है, ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब तक उनका माशी निज़ाम, उनके पैसे की आवत जावत आमद ये दीन के जरिए से रहती है, तब तक वो दीन के साथ रहते हैं, जहां मुसीबत में आते हैं तो दीन को छोड़ देते हैं। ठीक, ये एक इमाम अलैहिस्सलाम की हदीस। एक और हदीस आका फरमाते हैं, मौला फरमाते हैं कि याद रखना, इंसानों का अपनी जरूरत में तुम्हारा मोहताज होना, कोई शख्स अगर अपनी किसी जरूरत में तुम्हारी तरफ रुख करता है और तुम्हारा मोहताज होता है, तुम्हें फील होता है कि यार इसे अब मेरी जरूरत है, ये देखो मेरे पास आया है चलकर, और इसका काम मैं कर सकता हूं, या शायद इन सम ऑफ द केसेस मैं ही कर सकता हूं,
तो अल्लाह के वली हुसैन इब्ने अली आका अलैहि सलातो वसलाम फरमाते हैं कि याद रखना, इंसानों की हाजतों का अगर तुम देखो तुमसे जुड़ता हुआ निज़ाम, तुमसे जुड़ रही हैं कि इंसानों की हाजतें, तो ये बात याद रखना, ये अल्लाह की नेमत है तुम पर। इसे अल्लाह की नेमत समझना कि कोई बंदा एक खुदा तुम्हारा मोहताज हुआ, तुम्हारे पास आया, और अल्लाह की रहमत को ठेस न पहुंचाना। अल्लाह की जो नेमत है, अल्लाह की नेमत क्या है? किसी का आपकी तरफ मोहताज हो जाना और मोहताज हो के आपके पास आ जाना। अब तो वो आपके पास आ गया, उसने हाथ फैला दिया, कह दिया कि भाई ये मेरा काम है, आप इसमें सिर्फ पैसों के जरिए से थोड़ी किसी की मदद की जाती है, कभी आप जबान के जरिए से किसी की मदद करते हैं, कभी कलम के जरिए से किसी की मदद करते हैं, कभी मशवरा अच्छा देते हैं, सिंसियर मशवरा, उसे मजीद तबाह करने के लिए मशवरा नहीं, सिंसियर मशवरा उसे देते हैं, ठीक। तो कभी इस तरह से मदद होती है, आपने देखा कोई आया और आप उसकी मदद कर सकते हैं, ये आई आपके पास अल्लाह की नेमत। इस नेमत को धुतकार न देना, खुदा कह रहा है इस नेमत को धुतकार, मौला हुसैन अलैहि सलाम फरमा रहे हैं कि इस नेमत को धुतकार न देना, इसका दिल न दुखाना, कहीं ऐसा ना हो कि ये आई हुई नेमत ही तुम्हारे लिए निकबत बन जाए, तुम्हारे इम्तिहान का सबब बन जाए और तुम्हारे लिए मुसीबत बन जाए। अगर तुमने इसे धुतकार दिया, और एक और हदीस है जिसके अंदर हमारे और आपके आका मौला अलैहि सलातो वसलाम क्या इरशाद फरमाते, मौला फरमाते हैं कि देखो, जिसका खुदा के सिवा और कोई सहारा न हो, खबरदार उस पर जुल्म न करना। होते हैं ऐसे अफराद, ज्यादा दूर ना जाइएगा, अपने घर में देखिएगा, सबसे पहले अपने घर में अपने मातहतों को देखिएगा, जो आपके अम्ब्रेला के अंडर आते हैं, जिन पर आपकी बात मानना जरूरी है, सबसे पहले उनको देखिएगा कि जिसका कोई सहारा ना हो अल्लाह के अलावा, यानी जो अल्लाह के अलावा और किसी से शिकायत ना कर सकता हो, अल्लाह के अलावा उसकी बात सुनने वाला कोई ना हो, कभी उस पर जुल्म ना करना। बहुत आसान होता है उसकी जिंदगी को मुश्किल बना देना कि जिस पर हमारी बात मानना जरूरी होता है। अब मैं यहां पर अगर एक बात खोलूंगा, कोई एक रिश्ता कह दूंगा, तो वो बात इम्बैलेंस हो जाएगी, और फिर कभी हो सकता है कि जश्न के बाद ये कहा जाए कि आपने उनके लिए कहा, इनके लिए नहीं कहा, बीवियों के लिए कहा, शौहरों के लिए नहीं कहा, माँ बाप के लिए कहा, औलाद के लिए नहीं कहा, औलाद के लिए कहा, माँ बाप के लिए नहीं कहा। तो मैं ऐसी कोई बात नहीं कर रहा, लेकिन बस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का ये हदीस और उनके जुमले और ये फरमान इतना काफ़ी है कि इसके बाद इसकी क्या तफसील की जाए। ये बात याद रखना, जो अल्लाह के अलावा किसी शिकायत ना कर सकता हो, उस पर ज़्यादा प्रेशर ना डालना। बस ज़िंदगी गुजारने में आसानी इंसान पैदा करे किसी के लिए तो ठीक है, वरना फिर कुछ ना करे, कम से कम अजियत ना दे, कम से कम तकलीफ ना दे। अब देखिए, अब अब्दुल्लाह आका अलैहि सलाम कौन है, वादा किया है रसूल से, और उस वादे को पूरा करने के लिए मौला अब अब्दुल्लाह अलैहि सलाम ने अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया, सब कुछ कुर्बान कर दिया, कुछ भी आका हुसैन अलैहि सलातो वसलाम ने नहीं छोड़ा। आप देख सकते कि एक तरफ बैअत का तकाजा है एक तरफ, और दूसरी तरफ आका हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम है, अगर बैअत कर लेते हैं तो तख्त भी है, ताज भी है, लश्कर की कसरत भी है, जाहो हशम भी है, माल भी है, नाउज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। लेकिन दूसरी तरफ क्या है, मोहम्मद मुस्तफ़ा की तरबियत है, अली का जलाल है, फातिमा की इस्मत है, ये सब कह रहे हैं हुसैन बैअत ना करना, और इसीलिए आका हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम बैअत नहीं कर रहे। और बैअत कर लें तो हो सकता है कि कासिम बच जाए, अली अकबर बच जाए, ऑन मोहम्मद बच जाए, अबुल फजल अब्बास के बाजू कटने से बच जाए, अली असगर का छः माह का गला छिदने से बच जाए, लेकिन हुसैन कह रहे हैं नहीं, ये सब जाता है, कुर्बान होता है तो हो जाए, मगर नाना से किया वादा पूरा हो जाए। अब आप देखिए, जो हम कहते हैं अस्सलामु अलैका या वारिसा आदमा नू आदमा सफ़ीअल्लाह वारिसा नूह नबीअल्लाह मूसा कलीमिल्लाह इब्राहिम खलीलिल्लाह, तो ये सब के वारिस आका हुसैन इब्ने अली इस अंदाज से हैं कि आदम से लेकर खातम तक और अली मुर्तज़ा और जनाब सैयदा, इन सब की मेहनतों को बचाया है हुसैन इब्ने अली ने।
अगर हम ये कहते हैं कि हुसैन इब्न अली नमाज पर कुर्बान हुए तो ये बहुत छोटी बात होगी हुसैन इब्न अली की कुर्बानी के लिए, इसलिए कि आका हुसैन कौन है, इमाम है, और नमाज कौन है, फुरूए दीन है। इमामत का ताल्लुक उसूले दीन से है, नमाज का ताल्लुक फुरूए दीन से है। फुरूए दीन उसूले दीन के लिए कुर्बान नहीं होगी, माजरत के साथ, उसूले दीन फुरूए दीन के लिए कुर्बान नहीं होगा, इसलिए कि उसूले दीन बड़ी शय है फुरूए दीन की निस्बत। लिहाजा कुर्बानी थी किस लिए? तौहीद के लिए, नबूवत के लिए। इमामत कुर्बान हुई तौहीद और नबूवत के लिए, और उस कुर्बानी के नतीजे में परवरदिगार आलम के सारे कवानीन शरीयत भी बचे, आदम की मेहनत भी बची, नूह की मेहनत भी बची, इब्राहिम की मेहनत भी बची, ईसा और मूसा की हैबत और उनकी मेहनतें भी बची, सब की मेहनतें बची। अब अगर हुसैन इब्न अली का कटा हुआ सर नौके नैजा पर नजर आ रहा है तो ये याद रखना कि ये सिर्फ और सिर्फ कटा हुआ सर हुसैन इब्न अली का नहीं है, बल्कि 1,25,000 अंबिया की मेहनतों का ताज है जो सर मुकद्दस हुसैन इब्न अली पे सजा हुआ है। सही, 1,25,000 अंबिया की मेहनतों का ताज है जो सरे अकदस हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम पे सजा हुआ है। कहा यह जाता है, कभी एतराज किया जाता है कि रोने का क्या फायदा है, कभी एतराज किया जाता है ताबूत उठाने का क्या फायदा है, कभी एतराज किया जाता है कि अलम बरामद करने का क्या फायदा है। तो अगर कोई हज पर जाए और जाकर सही करने वाले से ये पूछे कि सरकार ये जो आप दो पहाड़ों के बीच में दौड़े जा रहे हैं, कभी आप सफ़ा जा रहे हैं कभी मरवा आ रहे हैं, कभी सफ़ा आ रहे हैं कभी मरवा आ रहे हैं, आप देखिए सर 2023 है, 2024 है माजरत के साथ, और आप दो पहाड़ियों के दरमियान भागे जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं आप, कहाँ जा रहे हैं, क्या हो गया है आपको? अगर कोई इस तरह से सवाल करे तो हम क्या कहेंगे, क्या कहेंगे कि समझ में आए ना समझ में आए, हुक्म खुदा है तो करना है। इसी का नाम तो इस्लाम है, इस्लाम यानी तस्लीम, इसी का नाम तो इस्लाम है, इस्लाम यानी तस्लीम, तस्लीम यानी कि सरेंडर। अब आप सिर्फ और सिर्फ एक बात है जिसकी तरफ आपको तवज्जो दिलाना चाहता हूं, और उसके बाद की बात बिल्कुल तकमील की तरफ आ जाएगी हमारी आज की ये गुफ्तगू इंशाल्लाह। और वो बात यह है कि कोई अगर एतराज करता हुआ नजर आए तो जरा उसके अंदर एक शेड ढूंढने की कोशिश कीजिए, क्या कहने वाले ये कहते हैं ये पत्थर है, हम कहते हैं कि ये शायर हुसैनिया है, ये शायर आजादारी, हम ये कहते हैं कि वो सामने से एतराज करता है ये पत्थर है, ये अलम नहीं नाउज़ु बिल्लाह, ये लकड़ी है, ये कपड़ा है, ये चांदी है, ठीक है, कहने वाला ये कह रहा। अब मैं आपको कुरान से मिसाल पेश करूं, कहने वाला एक तरफ क्या कह रहा है, जो एतराज कर रहा है शायर हुसैनिया पे एतराज करने वाला कह रहा है ये पत्थर है, ये लकड़ी है, ये चांदी है, ये जाली है, ठीक। वहां पर खुदा कह रहा है आदम को सजदा कर, वो कहने वाला कह रहा है ये मट्टी है, कहने वाला कह रहा है ये मट्टी है, यहां पर भी एतराज करने वाला कह रहा है ये पत्थर है, ये चांदी है, ये लोहा है, ये लकड़ी है, ये कपड़ा है, वहां पर भी अल्लाह ने कहा आदम को सजदा कर, ये ना देख के क्या है, ये देख के कौन है। यहां पर भी एतराज करने वाला अगर परवरदिगार आलम की राह में उसकी इताअत के सामने एतराज करके मैटर और मटीरियल को ले आए, इसी को तो शैतनत कहा जाता है, इसी को तो शैतानत कहा जाता है। और जब रसूल की गोद में मिसदाके कौसर आ गया तो फिर हुआ ये कि रसूल बहुत खुश हो के उस अपने नवासे को देखने लगे, और इतना खुश हुए, इतना खुश हुए कि जनाबे जिब्रील आए, और जनाबे जिब्रील ने आकर रिसालत माप से ये फरमाया और कहा कि या रसूल अल्लाह आप अपने इस बेटे से बहुत प्यार करते हैं। रसूल ने फरमाया कि इसकी मोहब्बत मेरे दिल में जड़ पकड़ चुकी है, मैं बहुत प्यार करता हूँ अपने शहजादे से, ये मेरा टुकड़ा है, ये मेरी जान है। जिब्रील ने कहा कि खुदा आपको सलाम अर्ज़ करता है और पैगाम देता है कि यही बेटा होगा, मैदान करबला होगा, तीन
तीन दिन की भूख और प्यास के साथ जुल्म से इस बेटे को शहीद कर दिया जाएगा। अब ये तो जनाबे जिब्रील ने रसूल को बतला दिया, और ये नामुमकिन है कि रसूल पर जिब्रील आए हों और वही हुई हो और साथ में खड़ी हुई बेटी सैयदा को पता ना चला हो, ये नामुमकिन है। लेकिन फिर भी बेटी का सवाल करना इसलिए है कि जब बात और गुफ्तगू के फॉर्म में ये वाकया महफूज हो जाएगा तारीख के पन्नों पर, तो मेरे कुछ चाहने वाले जब आएंगे तो अपने ज़माने में मेरे हुसैन की मारिफत का सबब बन जाएगी ये हमारी गुफ्तगू। ये बाप बेटी की गुफ्तगू आने वालों के लिए सबब मारिफत हुसैन बनेगी। लिहाजा मादरे हुसैन ने पूछा कि बाबा जान, ये आपका बेटा आपकी गोद में है, रोने का क्या वक्त है? फरमाने लगे कि मुझे जिब्रील ने ऐसे ऐसे ख़बर दी है बेटा। जैसे सुना तो जनाब सैयदा भी रोने लगी, और रोने के बाद ये सवाल किया, ऐ बाबा जान, ये बताइए जब आप न रहेंगे, यानी जब ये मेरा बेटा हुसैन, इस पर ये जुल्म किया जाएगा और उस पर ये जुल्म का और मुसीबत का दिन होगा मेरे इस बेटे का, तो क्या आप होंगे उस बेटे के पास, मेरे इस बेटे के पास? फरमाया, मैं तो नहीं होऊंगा फातिमा। कहा, क्या इनके बाबा अली रहेंगे? फरमाया, नहीं, अली भी ना होंगे। कहा, इनका बड़ा भाई हुसैन होगा, हसन होगा? फरमाने लगे कि हसन भी ना होगा, मैं भी ना रहूँ, तुम भी ना रहोगी बेटी, ये तुम्हारा बेटा दुश्मनों के नरगे में अकेला रह जाएगा। और उसके बाद जनाब सैयदा ने ये पूछा, अब देखिए ये जो सवाल है ना, ये बहुत इम्पोर्टेंट सवाल है। जनाब सैयदा ने पूछा कि जब बाबा कोई मेरे बेटे की मुसीबत के वक्त में न रहेगा, तो ये बताइए कि मेरे बेटे पर रोएगा कौन? बीबी ने दूसरी कोई बात नहीं की है, बीबी ने इस मरहले पर जो फाउंडेशन पॉइंट है आका हुसैन इब्ने अली की शहादत की खबर का, वो बात जो इस फाउंडेशन पॉइंट पर हो रही है, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात है कि जनाबे सैयदा सलामुल्लाह अलैहा ने दूसरी तीसरी कोई बात नहीं की, बस बीबी ने ये पूछा कि बाबा ये बताइए फिर मैं युकीम अज़ाअहू, मेरे बेटे की अज़ा कौन बर्पा करेगा? फरमाने लगे रसूल, फिक्र ना कर बेटी, खुदा एक कौम खल्क करेगा, एक कौम खास हुसैन इब्ने अली पे अज़ा के क़ियाम के लिए खल्क करेगा कि जिसके बच्चे तेरे हुसैन के बच्चों को रोएंगे, जिसके जवान तेरे हुसैन के जवान पर रोएंगे, जिसके बूढ़े तेरे हुसैन के बूढ़ों को रोएंगे, जिनकी बेटियां और ख़वातीन तेरे हुसैन की बेटियों और ख़वातीन को रोएंगे। यही वजह है कि एक दिन आका हुसैन अलैहिस्सलाम जब रसूल के पास आए हैं, रसूल जब घर आए और रसूल नमाज पढ़ते पढ़ते अचानक रोने लगे, दस्तरखान तैयार हो रहा है और रसूल रो रहे हैं, हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम ने अपने नाना के जानू पे अपना सर रखा और ये सवाल किया, नाना जान आपके रोने का सबब क्या है? नाना ने फरमाया, देखो एक दिन आएगा मैं इस तरह से दुनिया से रुखसत हो जाऊँगा, फिर एक दिन आएगा तुम्हारी मादर गिरामी इस तरह के हालात में रुखसत हो जाएंगी, फिर एक दिन आएगा तुम्हारे बाबा को ऐसे शहादत मिलेगी, फिर एक दिन आएगा तुम्हारे भैया हसन को ऐसे जहर दिया जाएगा, और वो एक दिन आएगा कि जिस दिन तुम्हारी इस तरह से शहादत होगी, शहादत के बाद बीबियों को के साथ ऐसे ऐसे मजालिम होंगे। जब ये सारी बात आका हुसैन ने सुनी है ना, तो फिर आका हुसैन अब अपना अरमान बयान कर रहे हैं। एक माँ का अरमान आपने सुना, माँ का अरमान यह है कि मेरे बेटे पे रोएगा कौन, और खुद बेटे हुसैन का अरमान क्या है वो आपको बताने लगा हूँ। रिवायत है, बिहारुल अनवार में भी है, अलकाफ़ी के अंदर, उसूल के अंदर भी है। क्या फरमा रहे हैं? फरमाते हैं, नाना जान ये बताइए कि क्या हमारे बाद हमारी कब्रों की ज्यारत के लिए कोई आएगा? और आप आज देखिए वो अरमान, दोनों अरमान पूरे हो रहे हैं। रसूल ने ये नहीं कहा कि एक कौम रहेगी, कहा खुदा एक कौम पैदा करेगा, खल करेगा, यानी कि अगर रोने वाली कोई कौम एतराजात की भरमार की वजह से कभी उन बातों में आके रोना बंद भी कर देगी, खुदा एक और कौम खल कर देगा हुसैन पर रोने के लिए, मगर हुसैन पर गिरिया कभी ख़त्म ना होने वाला होगा। लिहाजा आज की रात जो हम यहाँ पर आए हैं और इस फर्श अज़ाए हुसैन इब्ने अली पर जश्न विलादत हुसैन इब्ने अली, जश्न आमद हुसैन इब्ने अली आका अलैहि सलातो व सलाम मनाने के लिए जमा हुए हैं, और बादशाहों का ये तरीक़ा होता है कि जब उनके यहाँ पर खुशी का मौका होता है तो वो मुजरिमों को आज़ाद करते हैं, कहीं मुजरिमों को आज़ाद किया जाता है, कहीं पर मुजरिमों की सज़ाएँ कम की जाती हैं। हम अपनी झोली फैलाते हैं आज की शब,
इसलिए कि खुद ये जो हमें अता हो गई ना नेमत कि इस फर्श पर हम आज की शब पहुंच गए, तो अब अगर कुछ मांगे बिना भी जाएंगे तो बहुत कुछ लेकर जाएंगे, ये बात याद रखिएगा। क्यों? हम आते हैं अपनी मर्जी से नहीं है, हमें बुलाया जाता है तो हम आते हैं, और जो बुलाने वाला बुला रहा है कुछ देना चाहता है जब ही बुला रहा है। लिहाजा हम हाथ अपनी झोली फैलाकर हाथों को उठाकर यही सवाल करते हैं कि परवरदिगारा हम जब तक जिंदा रहे, हर दिन हर नया आने वाला दिन मारिफत हुसैन इब्न अली में इजाफे का दिन होना चाहिए। परवरदिगारा ये मवद्दत आले मोहम्मद हमारी नस्लों में जारी हो सारी फरमा। आज के दिन कोई एक ख़ास तोहफा ईदी के सूरत में हम सबको अपनी अपनी झोलियों में अता फरमा, अपने वली अपनी हुज्जत साहिबुल अम्र अलैहिस्सलाम के ज़ुहूर में ताजील फरमा, और अगर हो सके तो इसी को हमारी आज की ईदी करार फरमा। आज का दिन जो शबे चार शाबान का दिन है, इस इमाम बारगाह के मुंतज़िम खादिम मुतवल्ली जनाब मरहूम साबिर हुसैन साहब की रहलत का दिन है, उनकी ये जो है वो चौथी बरसी है इस साल। हम इसी इमाम बारगाह के अंदर आते जाते खिदमत करते हुए मिंबर सजाते हुए अलम लगाते हुए देखा करते थे, हमारे दरमियान से जुदा हुए, उन्हें चार साल हो गए, परवरदिगार उनकी मग़फ़िरत फरमाए और उन्हें जवारे आइम्मा मासूमीन अलैहिस्सलाम नसीब फरमाए। एक सूरह फातिहा फरमा कर तिलावत फरमा के उनकी रूह को इसाल करेंगे। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अर्रहमान अर्रहीम, मालिक यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लजीना अन'अमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूब अलैहिम वलद्दाद्दीन। आप तमाम ही मोमिनीन अपनी अपनी जगहों पर तशरीफ़ फरमा रही है, इसलिए कि जश्न अभी मुकम्मल नहीं हुआ, बल्कि जश्न नसर के पोर्शन से नज़म के पोर्शन की तरफ इंशाल्लाह मुंतकिल होगा। दरमियान में कुछ ऐलानात हैं जो इंशाल्लाह बरादर अली हुसैन साहब फरमाएंगे, आप उन ऐलानात को समाअत फरमाइए। तब तक सारे मिलकर बावाज़े बुलंद दुरूद भेजेंगे मोहम्मद व आले मोहम्मद। आप तमाम मोमिन मोमिनात से माह शाबान के तमाम प्रोग्रामों में भरपूर माली ताउन की गुजारिश है, आपके दरमियान वॉलंटियर हजरात आएंगे। आज की इस बात और जश्न विलादत बासादत सैयद साजिदीन इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की मुनासिबत से जश्न इनका होगा। आप तमाम मोमिन मोमिनात से पाबंदी वक्त के साथ शिरकत की गुजारिश है। एक सूरह फातिहा की इल्तिमास है। मरहूम साबिर हुसैन अली मोहम्मद जो इस इमाम बरगाह अली रज़ा के बानी हैं और इनकी आज चौथी बरसी है, मरहूमा बेगम खदीजा उरफानी, मरहूम सैयद मोहम्मद अहमद रिजवी इब्ने सैयद मुश्ताक अहमद रिजवी, मरहूम सैयद मुश्ताक अहमद रिजवी इब्ने सैयद अहमद रिजवी, मरहूम सैयद मोहम्मद रिजवी इब्ने सैयद अहमद रिजवी, मरहूमा सैयदा खदीजतुल कुबरा बिनत सैयद अली सज्जाद, और हाज़रीन महफिल के तमाम मरहूमिन रहमल्लाहु मन क़रा अल फातिहा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين محمد وآل محمد صلوات الله अब मैं दावत देता हूँ मौलाना शेख साजिद हुसैन वकील साहब को कि वो आएँ और इस विलादत की शब में केक काटें। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावत। माना के नमाज़े अलवी की खातिर खुर्शीद सरे शाम पलट आया था, मगर अल्लाह रे शब्बीर के सजदे की कशिश डूबा हुआ इस्लाम पलट आया था।
पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावात। आप तमाम मोमिनीन के हुजूर और खुसूसन इमाम वक्त के हुजूर आज के इस बाबरकत दिन की बहुत बहुत मुबारकबाद। और एक शेर चार मिसरों से आगाज़ महफिल करूँगा, अपने पहले मद खान को दावत दूंगा। देखिएगा कि वो नूर जिसको शहे मशरकैन कहते हैं, वो नूर जिसको शहे मशरकैन कहते हैं, उसी को नूरे खुदा नूरे ऐन कहते हैं। और बिखर गया जो वही नूर कायनात बना, बिखर गया जो वही नूर कायनात बना, सिमट गया तो उसी को हुसैन कहते हैं। पर मोहम्मद व आले मोहम्मद सलावात। और हैदरी। और आज की इस महफिल के पहले मद खान जनाब आगा हसन नकवी साहब से गुजारिश करूंगा कि वहाँ और मदा पेश करें। बर मोहम्मद व आले मोहम्मद सलावात। बर मोहम्मद व आले मोहम्मद सलावात। तमाम मोमिनीन को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की आमद बहुत बहुत मुबारक। बर मोहम्मद व आले मोहम्मद सलावात। आपकी सुनी हुई मनकबत मेरी भी पढ़ी हुई, पहले साल भी मैंने पढ़ी, पिछले साल तो बहुत से मोमिनीन की फरमाइश है कि मैं यही पढ़ूं, रब जाने तो हुसैन जाने। बुलंदतर सलावत। रब जाने ते हुसैन जाने, रब जाने ते हुसैन जाने, रब जाने ते हुसैन जाने, रब जाने ते हुसैन जाने। देख के तू इंदा वास्ता मंग ले दुआ, रब जाने ते हुसैन जाने, रब जाने ते हुसैन जाने। हाँ इतनी नमाज पढ़ हो ना बेचैन, जितनी पढ़ावे अज तैनू हुसैन। इतनी नमाज पढ़ हो ना बेचैन, जितनी पढ़ावे अज तैनू हुसैन। मुस्तफा सजदा वधा कहंदे खुदा, रब जाने ते हुसैन जाने, रब जाने ते हुसैन। मेरे नसीबां विच लिखी नहीं औलाद, कीती हुसैन मेरी झोली आवाज। मेरे नसीबां विच लिखी नहीं औलाद, की हुसैन मेरी झोली आवाज। सत पुत्र दे के क्या राहिब जा, रब जाने ते हुसैन जाने, रब जाने ते हुसैन जाने, रब जाने ते हुसैन। रब जाने ते हुसैन जाने, रब जाने ते हुसैन जाने। सलवात सलवात मोहम्मद वाले। जहरा दे वेड़े सखी
लजपाल आया है गोदी विच लेके नबी पाक फरमाया लहरा दे वेड़े सखी लजपाल आया है गोदी विच लेके नबी पाक फरमाया ए केड़ी गल मेरे दीन दा बादशाह अज आ गया रब जानते हुसैन ने रब जानते हुसैन जाने रब जान रब जानते हुसैन जाने रब जान जारा दे चन्न दी कोई कोई जग ते मिसाल नहीं ज़ैना दे वीर जिया कोई लजपाल जारा दे चन्न दी कोई जग ते मिसाल नहीं ज़ैना दे वीर जिया कोई लजपाल नहीं करबला किबला मेरा काबा मेरा रब जानते हुसैन रब जानते हुसैन जाने रब जानते हुसैन जाने रब जानते हुसैन जाने हर एक नबी गल हक दी मनवा नी सकिया पहचान रब दी सबनू करवा नी सकिया हर नबी जदों थक पया कहंदा रहा रब जानते हुसैन जाने रब जानते हुसैन जाने रब जानते हुसैन जाने मक्ता पढ़ रहा रब ते हुसैन रिश्ते ने जोड़ दे कैसरे दुवे इक दूजे दी नी मोड़ दे रब ते हुसैन ऐसे रिश्ते ने जोड़ दे कैसरे दुवे इक दूजे दी नी मोड़ दे दरिंदे ਹੁਰ ਵਾਂਗ ਸਰ ਨੂੰ ਝੁਕਾ ਰੱਬ ਜਾਣਦੇ ਹੁਸੈਨ ਜਾਣੇ ਰੱਬ ਜਾਣਦੇ ਹੁਸੈਨ ਜਾਣੇ आगा हसन नकवी साहब बहुत खूब अंदाज में कलाम पेश कर रहे थे और अब मैं गुजारिश करूंगा जनाब मेहदी अब्बास साहब से कि वो आए और मसनद पर कलाम पेश करें बर मोहम्मद व आले मोहम्मद सलावात सबसे पहले आप सबको विलादत बासादत हज़रत इमाम हुसैन हुसैन बहुत मुबारक हो ये कह के बोसे नबी ने शहे हुदा के लिए ये कह के बोसे नबी ने शहे हुदा के
नबी ने शहे खुदा के लिए खिला है फूल मदीने में करबला के लिए खिला है फूल मदीने में करबला के लिए और हमारे सजदे उल्फत को चाहिए काबा हमारे सजदे उल्फत को चाहिए काबा जबी तड़ती है सरवर के नक्श पा के लिए ये कह के बोसे सलवात पर मोहम्मद व आले मोहम्मद अब बाज़बाने ممدوح एक चार मिसरे जो मेरे सब्र का तूफान मचल गया होता जो मेरे सब्र का तूफान मचल गया होता जो मेरे सब्र का तूफान मचल गया होता इसे मैं सलवात दीजिए एक कसीदे के चंद अशआर देखा जो करबला में मुसल्ला हुसैन का पढ़ने लगी नमाज कसीदा हुसैन का देखा जो करबला में मुसल्ला हुसैन का कलमा हर एक जुबान पे है इस्लाम का मगर इस्लाम की जुबान पे है कलमा हुसैन का इस्लाम की जुबान पे है कलमा हुसैन का शेर बतौर खास पूछा गया जो हजरत यूसुफ से राज़े हुस्न कहने लगे कि पड़ गया साया हुसैन का पड़ गया साया हुसैन का और ये अकीदे का शेर है अब कुछ भी पूछने की जरूरत नहीं रही बोले फरिश्ते सुन के हवाला हुसैन का सुन के हवाला हुसैन का और तारीख है गवाह के बैत के शहर में आशूर ही से चलता है सिक्का हुसैन का चलता है सिक्का हुसैन का ओ
बुनियाद जिसने रखी है कुल कायनात की, नायाब है वो आखरी सजदा हुसैन का, देखा जो करबला में मुसल्ला हुसैन का। सलवात पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावत। अब मेरी अब्बास भाई के बाद मैं गुजारिश करूंगा एक और बहुत ही खूबसूरत आवाज़ और लहन के मालिक फर्रुख नकवी साहब से क्यों आएँ और मसनद पर मनकबत पेश करें। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावत। बराए खुशनुदी जनाब फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा बुलंदतर सलावत। मोमिनीन इकराम, जैसा कि मैं हर साल करता हूं कि दो अशार शरीकतुल हुसैन बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की शान में, उसके बाद मुसद्दस के दो से तीन बंद आप लोगों की खूबसूरत समातों की नज़र करूंगा एक दफ़ा और मिलके बावाज़े बुलंद सलावात मोहम्मद वालों। के करबला सर तलक करबला सर तलक वादा निभा देती है करबला सर तलक वादा निभा देती है और शाम आती है तो ज़ैनब को सदा देती है। शाम आती है तो ज़ैनब को सदा देती है और हुक्म रब है ए मलक हश्र में ताखीर ना हो। खुसूसी तवज्जो। हुक्म रब है ए मलक हश्र में ताखीर ना हो। अरे ख्वाहरे शाह अगर हाथ उठा दे ती है। और आखिरी शेर जनाब मीर हैदर साहब का कलाम बीबी ज़ैनब की शान में पेश कर रहा था, देखिएगा। के बोली ज़हरा के अली देते हैं खुतबे जैसे बोली ज़हरा के अली देते हैं खुतबे जैसे। अरे घर में ज़ैनब मुझे वैसा ही सुना दे मुझे वैसा ही सुना देती है। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावत। अल्लाहू अकबर। किन किन मोहम्मद के नूरे शहर पे खत जली है मेरा हुसैन
शहर पे खत जली है मेरा हुसैन, और सारी विलायतों का वली है मेरा हुसैन, और गुल फातिमा है और कली है मेरा हुसैन, और कहते हैं खुद अली के अली है मेरा हुसैन, और करता है वक्त सजदा शह मशरकैन को, और कुरान दे रहा है सलामी हुसैन को, कुरान दे रहा है सलामी हुसैन को। जावेद भाई शेर देखिएगा, बंद देखिएगा, पेश करो किबला देखिएगा, कि इसका निशाने पा है फरिश्तों की जानमाज, इसकी अबा का साया है हूरों की जानमाज, इसका लिबास पाक है नबियों की जानमाज, और इसका अमामा ठहरा इमामों की जानमाज। पर काबिले गौर बैत पेश कर रहा हूं, देखिएगा, कि जब तू नमाज शहे मशरक अरे मसरूफ थी नमाज नमाज़े हुसैन ने, कि जब तू अरे मसरूफ थी नमाज नमाज़े हुसैन में, और मसरूफ थी नमाज नमाज़े हुसैन में, और रुतबा हर एक नबी का बढ़ा करबला के बाद, और दीने रसूल पाक बचा करबला के बाद, और नामे खुदा बुलंद हुआ करबला के बाद, और आई ये आसमां से सदा करबला के बाद, के आला जहान भाई में जबीने हुसैन है, और दीने रसूल से दीने हुसैन है, के आला जहान भर से जबीने हुसैन है, और दीने रसूल से दीने हुसैन है, दीने रसूल से दीने हुसैन है, और बंजर यार और बंजर जमी को वाकिफ एहसास कर दिया। खुसूसी तवज्जो हर मिसरे पे आखिरी बंद जनाब नूर अली साहब का कलाम पेश कर रहा था, कि बंजर जमी को वाकिफ एहसास कर दिया, और प्यासे ने
मौजे आपको ही प्यास कर दिया। हुर संगे रह गुजर था सो अलमास कर दिया। और भाई जिसे कहा उसे अब्बास कर दिया। अरे बंजर जमी को वाकिफ़े एहसास कर दिया। और प्यासे ने मौजे आपको ही प्यास कर दिया। हुर संगे रह गुजर था सो अलमास कर दिया। और भाई जिसे कहा उसे अब्बास कर दिया। और कुछ भी न हो हुसैन मगर एक सबब तो है। अरे हम सब का हो न हो ये बहत्तर का रब तो है। सुभान अल्लाह माशाल्लाह। और अब मैं आखिर में गुजारिश करूंगा जनाब मंजर काजमी साहब से क्यों आए और मसनद पर मनकवत पेश करें। बर मोहम्मद व आले मोहम्मद सलावात। शहीद से तजाफ़ साहब का कलाम आप तमाम हज़रात ने बहुत दफ़ा सुना हुआ है लेकिन रूहानी शिरकत के हवाले से बावाज़ बुलंद नारे सलावात। वो हुसैन मेरा है जिस्त जिसकी बादी है। वो हुसैन मेरा है मौत जिस पा मरती है। वो हुसैन मेरा है किबरिया भी उसका है अंबिया भी उसके हैं औसिया भी उसके हैं औलिया भी उसके हैं खल्क सारी जिसकी है। वो हुसैन मेरा है ऐसी नानी किसकी है ऐसा किसका नाना है। एक का सदका कौनो मकान एक अरब की मलका है। जो वकारे हस्ती है वो हुसैन मेरा है। दादी जिसकी बिनते असद और जद अबू और जद अबू तालिब। दादी जिसकी बिनते असद और जद अबू तालिब। माह फातिमा जहरा बाप का लकब गालिब। जो रूजे नस्ली है वो हुसैन मेरा है। मोहम्मद जिसके दर पाए मलक अपनी झोलियां फैला।
जिसके दर से फितरस भी आके बालों पर ले जाए, रिजवा जिसका दर्जी है वो हुसैन मेरा, जिसके दस्ते कुदरत में बाग है नुबुवत की, दीन का तो कहना क्या जबके खुद मशीयत भी, कलमा जिसका पढ़ती है वो हुसैन मेरा है, जिसके वास्ते नाका बन गए हो खुद सरवर, तूल दे दे सजदे को हुक्मे रब से पैगंबर, जो खुदा की मर्जी है वो हुसैन मेरा है। और शेर देखिएगा, सात बेटे राहिब को बख्शे अपनी तिफली में, सात बेटे राहिब को बख्शे अपनी तिफली में, एक हबीब ही को क्या दीन को ज़ईफी में, जिसने जिंदगी दी है वो हुसैन मेरा है। और इस इस पुरनूर जश्न में उस्ताद शहीद को शामिल करते हुए उनका मक्ता पेश करूंगा। सिबते जाफर एक शायर सोज खाने आले नबी, सिबते जाफर एक शायर सोज खाने आले नबी, उसको इज्जत शोहरत पंजे तन के दर से मिली, जिसका फैज जारी है वो हुसैन मेरा है। اللهم صل على محمد وعلى محمد متوجه زيارت صلى الله عليك يا رسول الله السلام عليك يا نبي الله السلام عليك يا رحمة للعالمين ويا شفيع المذنبين المخاطب بطه وياسين السلام عليك يا سيدة نساء العالمين السلام عليكم يا أئمة البقيع ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا أمير المؤمنين يا إمام المتقين يا سيد الوصيين يا قائد الغر المحجلين السلام على الحاكم في يوم الدين السلام عليك يا نور الله التام السلام عليك أيها النبأ العظيم السلام عليك يا سيدي ومولاي يا أبا عبد الله الحسين وعلى المستشهدين بين يديك السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين
وعلى أصحاب الحسين على الخصوص سيدي ومولاي بالفضل العباس ابن أمير المؤمنين وعلى أختك زينب وعلى بنتك السكينة ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا غريب الغرباء السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء السلطان يا أبا الحسن يا علي بن موسى أيها الرضا وعلى أختك فاطمة المعصومة السلام عليك أيها الإمام الرؤوف ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا سيدي ومولاي يا صاحب الأمر والعصر والزمان يا حجة ابن الحسن الأمان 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 من فتن الزمان ومن زوال الإيمان ومن شر الشيطان السلام عليك يا خليفة الرحمن ويا مظهر الإيمان يا إمام الإنس والجان عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك واجعلنا من أنصاره وأعوانه ومن شيعته ومن محبيه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته